राज्याचे महसूल मंत्री चंद्रशेखर बावनकुळे यांनी आज विविध मुद्द्यांवर स्पष्ट भूमिका मांडली एकनाथ खडसे यांच्या अलीकडीलच वक्तव्यावर प्रतिक्रिया देताना त्यांनी म्हटले की गिरीश महाजन यांच्यावर सतत आरोप करणं योग्य नाही फक्त संबंध असल्याचा अर्थ गुन्हा होत असला असं नाही माझेही अनेकांसोबत संबंध आहेत पण याचा अर्थ मी काही गैर केलं असा होत नाही त्यांनी खडसेंना सल्ला दिला की अशा प्रकारे व्यक्तींना टार्गेट करू नये मुंबई लोकल बॉम्बस्फोट प्रकरणी न्यायालयाच्या निकालावर भाष्य करताना बावनकुळे म्हणाले की निकाल पूर्णता वाचल्याशिवाय मत मांडणं योग्य नाही राज्याचे वरिष्ठ वकील सरकारची भूमिका स्पष्ट करतील सूरज चव्हाण छावा संघटना प्रकरणी त्यांनी आवाहन केले की कोणीही रस्त्यावरची लढाई लढू नये आंदोलन वैचारिक असलं पाहिजे रस्त्यावरील नवे मार्केटिंग करून कायदा सुव्यवस्था बिघडवू नका हनी प्रकरणात ते म्हणाले ज्यांच्याकडे पुरावे असतात ते लगेच जनतेसमोर आणतात फक्त टी आर साठी लोकांना सम्रित करू नये कोर्टाने कुठल्या मुद्द्यावर त्यांना रिलीफ दिलाय आरोपींना एक तर बघावं लागेल शेवटी कोर्टाची ऑर्डर पूर्ण वाचल्याशिवाय त्यावर काही आपलं मत व्यक्त करणं काही योग्य नाही आमचे जे राज्याचे अटॉर्नी जनरल आहेत

इसका जब तक हम ऑर्डर नहीं पड़ेंगे तब तक बोलना ठीक नहीं है हमारे अटॉर्नी जनरल है हमारे सरकारी वकील है उसकी पूरा उसका जो ऑर्डर में क्या क्या लिखा है वो देखेंगे और बाद में भूमिका ठहराएंगे उसमें क्या करना है आज तो मैं केवल हमारे विदर्भ में छियासी हजार हेक्टर जो झुड़पी जंगल की जगह है इस झुड़पी जंगल जगह को जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है अलग अलग प्रकार से जंगल के बारे में क्या क्या करना चाहिए उसके लिए एक बैठक डिविजनल कमिश्नर ऑफिस में है और ये बहुत बड़ा प्रश्न है कम से कम दो लाख परिवारों से जुड़ा हुआ प्रश्न है अगर झुड़पी जंगल की जगह के बारे में अगर निर्णय हो जाता है तो दो लाख परिवार को घर मिळ सकते पट्टी मिळ सकते इसके लिए आज बैठक आहे राज्यामध्ये कुठल्याही संघटनेने रस्त्यावरची लढाई लढू नये झवा संघटना असो की अजितदालाचे कार्यकर्ते असो कि भाजपचे कार्यकर्ते असो वैचारिक लढाई ही वैचारिक पद्धतीने लढली पाहिजे काही जर आंदोलना जर पवित्र घ्यायची असेल तर आंदोलनाचे पवित्र घेता येतात पण मारपीट करणे त्या ठिकाणी वाद तयार होणे लॉ अँड ऑर्डरची परिस्थिती निर्माण होणे एकामेकाला कार्यकर्त्याला मारून काय निर्णय होणार आहे त्यामुळं राज्य जर विकासाकडे चाललं आहे विकसित महाराष्ट्राकरता या पद्धतीचे जे तंटे आहेत रस्त्यावर येऊन करणे हे ये काही चांगलं नाही आहे मला असं वाटतं की राज्याला विकासाकडे नेण्याकरता सर्वांनी मदत केली पाहिजे आपसातले राळे करून महाराष्ट्राचं जे सामाजिक सांस्कृतिक जे वातावरण आहे हे बिघडवण्याचं काम कुणीही करू नये आणि महाराष्ट्रामध्ये आपल्याला अशा पद्धतीचे राडे करून कायदा व सुव्यवस्था हातात घेऊन या ठिकाणी कुठल्याही पद्धतीने कुठलाही निर्णय किंवा कुठलाही मागणी पूर्ण होऊ शकत नाही मला वाटतं आंदोलनाच्या भूमिका ठरल्या पाहिजे त्या मारपीटच्या नसल्या पाहिजे वैचारिक पद्धति देखिए संजय राउत ऐसे व्यक्ति है और उनको बोलने वाले जो हडट्टीवार और नाना पटोले इनके पास कुछ होता ना इनके मन में एक सेकंड भी नहीं रुकता क्यों नहीं आप मीडिया के सामने ला रहे क्यों नहीं हाउस में आपने लाया समर्पित करना जनता को समर्पित रखना और टीआरपी बढ़ाना खुद का यही ये काम करते हैं लाइए ना कल अभी पता ही मिनट के अंदर आपके पास है तो देखिए आप जनता के सामने जिस प्रकार से बोल रहे हैं और माननीय मुख्यमंत्री जी ने हाउस में कहा ना ना आनिए ना ट्रैप है ना कुछ है ना कुछ है आप लाइए सामने अगर आप में धमक है तो, तो ये संभ्रमित करने के लिए जनता को एक कंफ्यूजन तैयार करने के लिए ऐसे स्टेटमेंट किए जाते हैं और मुझे विश्वास है अगर होता ना तो एक सेकंड में वो यहाँ पर जनता के सामने ये ये रुकने वाले लोग नहीं है। ये रुकने वाले लोग नहीं है। ये रुकने वाले लोग लोग नहीं नहीं है है एक एक मिनट में रुकते नहीं है और एक बात आ, हमारे गिरीश महाजन जी के बारे में जो कहा खड़से जी ने मैं खड़से जी के इसके, इसके पहले भी कह चुका हूँ कि केवल गिरीश महाजन जी को टारगेट करके बार बार उनकी प्रतिष्ठा को उनके इनसे रिलेशन है उनके वो लोड़ा से रिलेशन है उनके हजारों लोगों से रिलेशन है आपके मेरे रिलेशन है कल आपने गड़बड़ की तो मैंने गड़बड़ की ऐसा होता क्या ये ऐसा नहीं चलता है खड़से जी को भी मेरी सलाह है कि आप गिरीश महाजन जी के बारे में हर बार हर बार उनको खटगरे में खड़े करते हो ये अच्छा नहीं है गिरीश महाजन एक जवाबदार लीडर है और खड़से जी ने भी जवाबदार लीडर करके गिरीश महाजन के ऊपर आरोप करना इसके ऊपर आरोप करना उसके ऊपर आरोप करना ये ठीक बात नहीं है आ, उनके संबंध उनके साथ है उनके संबंध दोस्ती व्यक्ति के साथ होती है मेरे भी हजार दोस्त खड़े उससे जाके कल गुना कर ले तो मेरा क्या दोष है इसलिए पॉलिटिकल कार्यकर्ताओं ने कम से कम किसी को बदनाम करने की साजिश नहीं करनी चाहिए और ये जो एक बवंडर खड़ा किया गया महाराष्ट्र में ये बाउंडर को कोई अर्थ नहीं, नहीं।